तो आज बताते हैं आपको यहाँ के इंदौर के पास का सबसे सीक्रेट वाटरफॉल, जो कि गांव से अराउंड 1 से 1.5 किलोमीटर ट्रैक करके जाना पड़ता है हमको। तो बदला नहीं है, मौसम जरा सा रूठा हुआ है। भाई लोग आ चुके हैं हम लोग सबसे सीक्रेट वाटरफॉल, जो कि यहाँ पे कोई भी नहीं है देख सकते हैं। हमारे ग्रुप के अलावा हम 6 लोगों के अलावा यहाँ कोई भी नहीं है। और